क्या होगा जब जानवरों और पक्षियों के अंदर हवा भर जाए तो? चीते की हालत तो कुछ इस प्रकार होगी। चीता जब हिरन का शिकार करने लगेगा तो दोनों हवा में उछलने लगेंगे। और पक्षियों की हालत तो कुछ इस प्रकार होगी। जब मगरमच्छ इसका शिकार करने आएंगे तो मगरमच्छ शिकार करने से पहले पानी में ही तैरने लगेंगे और शिकार नहीं कर पाएंगे। और जेब्रा की हालत तो कुछ इस प्रकार होगी। जब जेब्रा नदी में पानी पी रहा होता है, इसके साथ देखते हैं होता क्या है। उसे देखने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कर देना। जब मगरमच्छ जेब्रा का शिकार करने आता है, वह शिकार नहीं कर पाता बल्कि वह पानी में तैरने लगता है। सारे के सारे जेब्रा उधर ही पलट जाते हैं।